नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित तिवारी आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। आप सभी को गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। एक छोटी सी सूचना आपके लिए लेके आए हैं कि आपके जूनियर असिस्टेंट यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर असिस्टेंट 1262 पोस्ट के लिए एग्ज़ाम हुआ था। उसका रिजल्ट आ चुका है। आप सभी इंतज़ार कर रहे हैं टाइपिंग के लिए। उम्मीद ये लगाई जा रही है कि आपकी टाइपिंग अप्रैल माह में होनी है। तो मार्च, आज 5 मार्च हो रहा है, कल 6 मार्च हो जाएगा। तो आपके पास समय सिर्फ मार्च और अप्रैल आधा है। आपकी टाइपिंग अप्रैल में होने की संभावना है। कुछ सूत्रों से पता चला है कि आपकी टाइपिंग की डेट बहुत ही जल्द आने वाली है। आपकी टाइपिंग अप्रैल माह में निश्चित की गई है। अब होगी 90% आपकी टाइपिंग, 90% आपकी टाइपिंग अप्रैल में होनी है। इसलिए आप अभी से तैयारी करना शुरू कर दें। आज हम बस ये बताने आए हैं कि आप अप्रैल माह को लेकर ही टाइपिंग स्टार्ट करें। आप ये सोचें कि आपके पास सिर्फ 1 महीना है और अभी 2-3 दिन में, 4 दिन में और पता चल जाएगा कि आपके अप्रैल में है कि मई में है कि जून में है। मेरे हिसाब से तो आपकी टाइपिंग अप्रैल माह में ही होनी है और बहुत ही जल्द आपको ये सूचना मिलने वाली है कि आपकी टाइपिंग अप्रैल में होगी। टाइपिंग कैसे करनी है? यदि अप्रैल में टाइपिंग होती है तो हम ऐसा क्या करें कि हमारी स्पीड भी बढ़ जाए और टाइपिंग तेज हो जाए। ठीक है, टाइपिंग हमारी क्वालिफाई हो जाए। सबसे पहले बात करें तो 1262 पदों के लिए वैकेंसी आई थी और ये 2021 पीटी 2021 के आधार पर थी कि जिन्होंने पीटी 2021 का फॉर्म फिल किया है, ये देखिए यूपी ट्रिपल एस सी पीटी 2021 के स्कोर कार्ड के अनुसार ये थी। आपके पास इसके लिए ट्रिपल सी होना आवश्यक है। यदि आप ट्रिपल सी नहीं है तो आप टाइपिंग देने मत जाएं। भीड़ बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आपकी हिंदी की टाइपिंग 25 और इंग्लिश की टाइपिंग 30 वर्ड प्रति मिनट है। 1262 पोस्ट के लिए थी। इसमें फॉर्म 21/11/2022 को भरे गए थे। ये लास्ट डेट थी। इसमें आंसर की आई थी, ये रिजल्ट आया था। अब उसके बाद में टाइपिंग का डेट आने वाली है। ठीक है, ये तो रही चर्चा 1262 पोस्ट के लिए। ठीक है, ये रही। यहाँ पे जनरल की पोस्ट 515 थी, EWS 125, OBC 338, SC 257 और ST की 27 वैकेंसी थी। टोटल 1262 पोस्ट थी। टाइपिंग के लिए आप अभी से तैयारी को शुरू कर दीजिए। उसके बाद में रिजल्ट आया था तो फिर एक छोटा सा सप्लीमेंट रिजल्ट भी आया था कि कुछ लोगों को और पास किया गया था। टोटल 15,000 कुछ लोगों ने मेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है और 1500 कुछ लोग टाइपिंग देने गए जाएंगे। 15,000 उनमें से आप ये देखिए, उम्मीद लगाया जा रहा है कि 10,000 से ज़्यादा लोग टाइपिंग देने नहीं जाएंगे। तो आप लोग तैयारी स्टार्ट कर दें तो आपकी टाइपिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। टाइपिंग के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, यदि आपने टाइपिंग सीख रखी है या सीखने की कोशिश करते हैं, दोनों चीज़ हम बताएंगे आपको। सबसे पहले क्रोम में ये ओपन करते हैं। मेरे पास मैंने बुकमार्क बना रखा है, मैं इसको आपको दे दूँगा। आप डिस्क्रिप्शन में जाएं और इस लिंक को ओपन करें। जैसे आ जाएगा तो यहाँ पे बुकमार्क ऑप्शन कर देंगे तो आपके पास भी ऐसा कुछ हो जाएगा। डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये ऐसा कुछ खुल के आ जाएगा। ठीक है, ये तो हिंदी टाइपिंग के लिए सीखने के लिए है। ठीक है, अब यहाँ से सीखेंगे तो देखिए यहाँ पे ऊपर करेंगे, स्क्रॉल करेंगे तो ये फिंगर आपकी ऐसे हो जाएगी और ये देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें ब्लिंक होती रहेंगी। ये स्पेस है, ये सारी चीज़ें कि आपको ये वाली बटन दबानी है। कैप्स लॉक के बगल से ये वाली बटन इसमें हाथ रखना है। ठीक है, अब ये अगर आप सीख रहे हैं तो आप पहले, सबसे पहले ये चीज़ें सीखिए और कोशिश करिए, जो यदि आप अभी से स्टार्टिंग करना चाहते हैं और 1 महीने में सीखना चाहते हैं तो आप मंगल फॉन्ट यूज करिए। मंगल फॉन्ट आसानी से आप मतलब कि ज़्यादा आसान है आपके टाइपिंग स्पीड के लिए। ठीक है, ये तो हिंदी की बात रही, ये तो यहाँ से सीख सकते हैं आप। ठीक है, तो ये रहा। अब ये यहाँ पे देखें कि ये लेसन के लिए है। अगर हिंदी टाइपिंग पे टेस्ट इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे आ गया तो एक है, देखिए यहाँ पे बाकी चीज़ें मत ध्यान दीजिए, बस ये चीज़ें ध्यान दीजिए, टाइपिंग ट्यूटर और टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग ट्यूटर क्या होता है कि यदि आप इंग्लिश की टाइपिंग करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो मान लीजिए इंग्लिश की टाइपिंग पे हमने क्लिक किया तो यहाँ से देखिए आ गया ये। अब इस
दबाएंगे इस की को तो यहाँ पे आ गया, ये आपका कीवर्ड बन के आ गया नीचे। और जे एफ एफ जैसे आपने किया जे जे एफ एफ जे एफ एफ जे जे एफ, ये आपकी टाइपिंग शुरू हो गई। आपको पहले यहाँ पे देखना है और यहाँ से इसको भी देख देख के टाइप करना है। तो ये तो जब 10-15 मिनट 20 मिनट एक एक करेंगे लेसन तो आपको आगे का समझ में आने लगेगा। ठीक है, ये तो टेस्ट के लिए था, ये ट्यूटर था। इंग्लिश की हो गई। अब आप कृतिदेव की सीखना चाहते हो कृतिदेव, मंगल इनस्क्रिप्ट सीखना चाहे तो मंगल इनस्क्रिप्ट, और इंग्लिश सीखना चाहे तो इंग्लिश। ठीक है, अब अगर यदि आप सीख चुके हैं, आप थोड़ा बहुत टाइपिंग कर लेते हैं, तो आप सीधा टाइपिंग टेस्ट पे जाएं। टाइपिंग टेस्ट पे अगर आप मंगल हिंदी मतलब कि हिंदी टाइपिंग टेस्ट करना चाहते हो हिंदी पे क्लिक करें, और यदि इंग्लिश मान लीजिए इंग्लिश टाइपिंग करना चाहते हैं आप, तो यहाँ से ये ओपन होके आएगा। यहाँ से मान लीजिए कुछ भी नाम अपना डाल लें, 1 मिनट का नहीं 5 मिनट का लगा के करें। ठीक है, रैंडम वर्ड की जगह में कुछ मान लीजिए यूटोपिया डाल लिया हमने, एग्जाम मोड पे क्लिक कर दिया। जैसे एग्जाम मोड पे क्लिक किया तो ऐसा कुछ खुल के आ गया। ठीक है, अब जैसे अभी तो कुछ नहीं है, आप अपने हिसाब से इसके शब्द बढ़ा घटा सकते हैं, मतलब उसकी थिकनेस बढ़ा घटा सकते हैं, लेकिन वहाँ आपको एग्ज़ाम टाइम में ऐसा कुछ नहीं मिलेगा। जो स्टैंडर्ड साइज होगा वही साइज़ आपका मिलेगा। तो अब यहाँ से देखिए टाइपिंग करना शुरू करेंगे। ठीक है, ये आपकी टाइमिंग शुरू हो जाती है और ये टाइपिंग शुरू हो जाती है। उसके बाद में यहाँ से आएंगे, सबमिट कर देंगे। जब आपके 5 मिनट जब जैसे 5 मिनट का हो जाएगा तो अपने आप भी सबमिट हो जाएगी। ये तो रही इंग्लिश की बात। ऐसे ही आप यदि मान लीजिए इसको हमने क्या किया, बैक कर दिया। ठीक है, इसको कोशिश करना है आपको कि दिन में कम से कम 1 2 3 चैप्टर आपको 3 बार टाइपिंग 15-15 मिनट की इंग्लिश की करनी है। ठीक है, ऐसे पे क्लिक करके निकाल के कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद फिर से बैक करेंगे। यदि आप हिंदी की सीखना चाहते हैं तो हिंदी टाइपिंग टेस्ट में क्लिक करेंगे। ठीक, हिंदी टाइपिंग टेस्ट में क्लिक करने के बाद यहाँ से 1 मिनट का लगाएंगे, रैंडम वर्ड लगा देंगे। मान लीजिए सप्ताह की साझेदारी आ गया। ठीक है, ये मंगल के लिए बता रहे हैं, मंगल के लिए है। अगर उसके लिए आप कृतिदेव तो वहाँ से कृतिदेव का भी ऑप्शन में है। यहाँ से आप टाइपिंग शुरू कर देंगे तो ये आपकी टाइपिंग यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, सबमिट कर देंगे। या कृतिदेव, ये कृतिदेव का है, जैसे आप मंगल लगाएंगे तो मंगल का आ जाएगा। ठीक, यहीं से आप सारी चीज़ें, यहीं से आप यहाँ देखो हिंदी टाइपिंग मंगल आ गई। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे लिख के आ जाता है इनस्क्रिप्ट लेआउट, रेमिंगटन के लिए नहीं, इनस्क्रिप्ट पे करना है। तो यहाँ से आप अपनी टाइपिंग की स्पीड बढ़ा सकते हैं। यदि जितना हमने बताया है, जहाँ जहाँ से बताया है, अगर आप इससे करेंगे तो आपकी 1 महीने में टाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। ये हम आपको विश्वास दिलाते हैं। रही बात इसकी, ये लिंक की, हम इसको उसमें डिस्क्रिप्शन में अभी डाल देंगे। तो आप उस पर डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो आप क्रोम में ओपन हो जाएगा, या मोजिला में जिसमें आप उस पर बुकमार्क बना दीजिए, क्लिक करेंगे डायरेक्ट आपको वहीं पे पहुंच जाएंगे। इससे आसान तरीका आपके पास नहीं हो सकता है कि आप अप्रैल तक टाइपिंग सीख सकते हैं। ठीक है, और कोशिश करिए कि अप्रैल तक ही सीखना है, क्योंकि मुझे लगता है कि अप्रैल के आगे जाने वाला नहीं है। अप्रैल में आपका टाइपिंग होना तय है। मैं अपनी बात को यहीं समाप्त करता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। यदि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या लग रही हो कि तो आप कमेंट के माध्यम से दोबारा पूछ भी सकते हैं, या कमेंट के माध्यम से बता देंगे तो मैं आपको नंबर भी अपना प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि आप मुझसे बात कर सकते हैं कि टाइपिंग के टिप्स भी जान सकते हैं। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ना भूलें।